हाय, माई सेल्फ प्रकाश फ्रॉम हैदर मोबाइल शोरूम। तो गुलफराज भाई आए हैं रायपुर से। भैया ने लिया वीवो का न्यू मॉडल V30। वेलवेट रेड कलर है, देखो बहुत प्यारा। और सबसे मेन चीज इसमें 55 mAh बैटरी है। 2024 का सबसे सेलिब्रेशन फोन है। लो भाई गुलफराज भाई। और साथ में दिया हमने एक अल्ट्रा वॉच। और भैया के साथ साथ ही आएंगे दोस्त, इन्हें भी हमने एक सरप्राइज गिफ्ट दिया है। देखो भैया इधर देख लो। और एक इन्हें भी हमने सरप्राइज गिफ्ट दिया है। तो आप भी हैदर मोबाइल पर आइए, आपको भी गिफ्ट मिलेंगे। हैदर मोबाइल पर विजिट करें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।